इसे हेलकैट कहा जाता है और ये नाम यूं ही नहीं मिला। ये एक शिकारी है जिसकी आंखें बाज जैसी तेज हैं। जब सड़कों पर इसका इंजन दहाड़ता है तो हर निगाह वहीं ठहर जाती है। ये है डॉड्ज चैलेंजर, असली मसल कार। न इसमें दिखावे की जरूरत है न किसी को कुछ साबित करने की। इसकी हर लकीर, हर गड़गड़ाहट कहती है मैं पैदा हुआ हूँ राज करने के लिए। ये कार सिर्फ गाड़ी नहीं, ये जज्बात है उन लोगों के लिए जो नियम नहीं मानते, खुद बनाते हैं, जो भीड़ में नहीं चलते, भीड़ उनके पीछे चलती है। डॉज चैलेंजर ये ताकत है, जुनून है और एक वादा है कि जब आप इसे चलाएंगे तो हर मोड़ पर लगेगा जैसे जिंदगी खुद हार मान रही हो और आप जीत रहे हो हर बार।